अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो गाइस देख सकते हो मैं जा रही हूँ अपने शॉप पर, और शॉप पर जाते जाते मैं सोची आप सभी को सारा व्यू दिखाते चलूं। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो मेरे यहाँ पर धान और काट दिए हैं, धान कट के उसके बाद उसमें बो भी दिए, इतना बड़ा बड़ा लाही भी हो गया है और बहुत जगह बेथुआ वाला साग भी हो रहा है। मतलब साग ना मुझे इतना अच्छा लगता है ना, उसको खोटना बोलते हैं, खोटना निकालना मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं स्पेशली उसके लिए अपने शॉप से छुट्टी लेकर जाती हूँ कि आज मुझे अपना दुकान बंद करके मुझे साग खोटने जाना है, अच्छा लगता है और कुछ नहीं। तो गाइस देख सकते हो आप, और बहुत जगह तो अभी धान उन नहीं कटा हुआ है, लेकिन मेरे यहाँ पर तो कट गया है धान। तो गाइस जाते जाते रास्ते में मेरी बहुत सारी बच्चियां मिली जो मेरे शॉप पर आती हैं।